जी नमस्कार दोस्तों, स्पोर्ट मैच चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज मैं आपके सामने लेके हूँ दोस्तों एक अनबॉक्सिंग। मैंने मंगा लिया है ट्राइपॉड और आपको उसकी अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूँ दोस्तों। आ गया है मेरे पास ट्राइपॉड, आप देख सकते हैं दोस्तों। ये है हमारा ट्राइपॉड, अमेजोन से मैंने किया है परचेज। सिर्फ और सिर्फ आपको बताऊंगा, आगे देखते रहिए इस वीडियो को लास्ट तक। इसकी करूंगा आपके सामने अनबॉक्सिंग, क्या है इसमें नया और क्या क्या चीज मुझे मिली है। तो लास्ट तक की ये वीडियो जरूर देखें दोस्तों। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। और वीडियो अच्छी लगे बिल्कुल भी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में बताएं आपको कैसा लगा ये हमारा ट्राइपॉड। तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा ये, अगर आप भी ये मंगाएंगे। मैंने मंगाया अमेजोन का, आप अमेजोन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप अमेजोन से मंगा सकते हो। तो देखिए ये वीडियो लास्ट तक। तो चलिए दोस्तों करते हैं हम इसकी अनबॉक्सिंग। ये मिला है हमें अमेजोन से, ये देखिए अमेजोन का नाम लिखा है यहाँ। तो देखिए बहुत सारी अच्छी पैकिंग है इसकी। उसके पहले ये देख लेते हैं हमें क्या मिला है इसके लिए। इसमें देख लीजिए हमें मिला है बिल, ये बिल मिला है हमें और इस बिल को आप देख सकते हो। और ये से हमें मिला है 899 रुपये का, आप देख सकते हो इस बिल को। बहुत अच्छा ट्राइपॉड होगा। देखते हैं अभी इसमें क्या क्या हमें मिलता है। इसको रखते हैं साइड में और इसको भी हम साइड में कर देते हैं। अभी इसकी हम करते हैं अनबॉक्सिंग। इसको हम करते हैं, लिफाफे को देते हैं काट, देखते हैं कैसा है ये हमारा नया ट्राइपॉड। बहुत अच्छा ही होगा मुझे लगता है। ये इसको कर देते हैं और ये देखिए बॉक्स के ऊपर कुछ इंग्लिश में लिखा होगा, आप देख लें। इंग्लिश और चाइना में। इंग्लिश है, ठीक है, 5 इंच का है ये। और उसके बाद ये चाइना में भी लिखा है, ठीक है, मेड इन चाइना ही होगा ये। और इसके बाद ये देखिए यहाँ MRP जो भी है सब कुछ यहाँ लिखा है डिटेल में, आप इसको देख सकते हो। उसके बाद अभी इसको करते हैं ओपन। बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, बॉक्स को ओपन करने के बाद आपको इस एक ऐसा बैग मिलेगा ब्लैक कलर का। इसको रख देते हैं साइड में। ऐसा एक ब्लैक कलर का बैग मिलेगा। देखिए बहुत अच्छा बैग है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। इसको कहीं भी पाकर हम चले जा सकते हैं और किसी को पता भी नहीं चलेगा हमारे बैग में क्या है। ट्राइपॉड है जो इतना बड़ा हो जाता है, बट अभी इस बैग में के अंदर है। तो आप देख सकते हो बहुत अच्छा है ट्राइपॉड। इसका कपड़ा ही बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। चलिए इसकी करते हैं ओपनिंग। ये देखिए इसकी जिप भी बहुत अच्छी लग रही है मुझे। और ये देखिए ट्राइपॉड आ गया है हमारा। ये हमारा बैग है, इसको हम करते हैं साइड में। ये देखिए बहुत अच्छा लग रहा है मुझे ये ट्राइपॉड। ये लिफाफे में पैकिंग है और इसके ऊपर कुछ लिखा है, अभी आपको दिखा देता हूँ। ये जो लिफाफा है, लिफाफे के ऊपर सब कुछ चाइना में ही लिखा है। ये आप देख सकते हो, इंग्लिश और चाइना में, चाइना भाषा में लिखा है। तो आप देख सकते हो इसको करते हैं साइड में। अभी देखिए ये है ट्राइपॉड दोस्तों। बहुत छोटा ट्राइपॉड लग रहा है मुझे, बट देखते हैं इसको ओपन करके। इसके ऊपर भी कुछ लिखा है, ये देखिए लिखा है अमेजोन बेसिक। अमेजोन से हमने मंगाया है, अमेजोन का प्रोडक्ट है ये, बहुत अच्छा है। और इसकी ये देखिए आप यहाँ से इसको ऐसे कर सकते हो, यहाँ लगा सकते हो अपनी सेल्फी। जो आपका फ़ोन होगा यहाँ आप कर सकते हैं, इसको फ़ोन इसका लगा सकते हो फ़ोटो लगाने के लिए। कैमरा भी यहाँ फिट हो जाएगा आपका, अगर आपके पास फ़ोन है या कैमरा है, कैमरा भी आप यहाँ लगा सकते हो। तो ये देखिए बहुत अच्छी है। अगर आप इसको ढीला करना चाहते हो ढीला भी हो जाता है। अगर आप इसको कसना चाहते हो ऐसे हो जाता है। यहाँ अलग अलग चीज़ें लगी हैं। उसके बाद यहाँ लंबाई करने के लिए आपका ट्राइपॉड जितना भी लंबा होगा, तो ये देखिए यहाँ से हो जाएगा। उसके बाद अभी दिखाते हैं इसकी कितनी लंबाई है आपको। तो ये है इसकी अनबॉक्सिंग। बहुत अच्छा ट्राइपॉड है, आप भी इसको मंगाएं, परचेज़ करें अमेजोन साइट से। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, लिंक पे क्लिक करके आप सीधा अमेजोन की साइट पे इस पर चले जाओगे तो आप मंगवा सकते हो। ये सिर्फ हमें पड़ा है 899 रुपये का। होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री है दोस्तों। चलिए करते हैं इसको स्टार्ट, कैसे इसको। तो देखा दोस्तों आपने अनबॉक्सिंग आपने देख ली होगी। तो ये चीज़ हमें मिलती है इस ट्राइपॉड के साथ और बहुत अच्छा ट्राइपॉड है। अगर आप भी वीडियो शूट करते हो, फोटोग्राफर हो या आपका भी एक यूट्यूब चैनल, तो ये ट्राइपॉड आपके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट होने वाला है। तो इसकी ज़्यादा कोई कीमत नहीं, बहुत सस्ता है। सिर्फ और सिर्फ 899 रुपये का मुझे
ये पड़ा है अमेजोन से। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करोगे तो आप सीधा अमेजोन की साइट पे चले जाओगे। इस ट्राइपॉड पे आप बाय कर लें तो आपके घर पे ये ट्राइपॉड पहुंच जाएगा 2-4 दिन के अंदर। बहुत अच्छा है। चलिए इसको वीडियो को आगे तक देखते रहे। ये देखिए इसकी बनावट कैसे है, कैसे कितनी इसकी हाइट है और कितना प्यारा है ये ट्राइपॉड। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहे। तो देखिए दोस्तों, देखने में तो आपको ये ट्राइपॉड बहुत सारा छोटा सा लग रहा है, बट इसकी लंबाई बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। कैसे इसको यूज़ करना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें। देखिए ये बटन लिखे हैं, इनको आपने सभी को ओपन कर देना है। देखिए इन बटन को खोल के इसकी लंबाई ये देखिए ऐसे हो जाएगी। फिर इन बटन को आपने लगा देना है, इन बटन को, ठीक है, सभी बटन को लगा देना है। उसके बाद इन बटन को भी खोल लेना है, आपने बटन को ओपन कर लेना है और फिर इसको भी लगा देना है। ऐसे ऐसे इसकी लंबाई बढ़ती जाएगी। इन बटन को बस आपने क्लोज करना है, फिर ओपन करना है, बस इतना काम है। ऐसे इसका लॉक हो जाता है। ये देखिए दोस्तों, इसकी लंबाई बहुत अच्छी है और इसके बाद आपने इसको ओपन कर लेना है ऐसे। ये देखिए दोस्तों, बहुत अच्छा ट्राइपॉड है ये, आप इसको यूज़ करेंगे। देखिए इसका लॉक नहीं लगा, अभी इसका लॉक लगा देते हैं, ठीक है। ये देखिए लॉक रह गया। ये देखिए अच्छा ट्राइपॉड है, बहुत अच्छा है। अमेजोन इसका नाम लिखा है, देखिए ऊपर अमेजोन बेसिक्स, ठीक है। यहाँ आप अपना मोबाइल फिट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ आपका मोबाइल नंबर फिट हो जाएगा, मोबाइल, और यहाँ कैमरा भी फिट हो जाएगा। उसके बाद आप अपनी वीडियो बनाते हो, अपना कैमरा घुमाना चाहते हो चारों तरफ, यहाँ ऊपर उठाना चाहते हो, ये देखिए बहुत अच्छा इसका हैंडल लगा है। आप इसको घुमा सकते हो और अपनी वीडियो को आप अपनी शूट कर सकते हो, बहुत अच्छी वीडियो बना सकते हैं, ठीक है। अभी दोस्त बोल रहे हैं ये देखिए बहुत छोटा है, छोटा नहीं है दोस्त। अभी ये देखिए ये लिखा है, छोटा सा बटन होता है यहाँ, इसको आपने करना है ऐसे ढीला, ढीला करने के बाद ये देखिए और लंबा हो जाएगा। ये देखिए इस बटन को फिर आपने कस देना है। अभी इतनी इसकी लंबाई है। ये देखिए यहाँ घुमा सकते हो, इसको ऐसे ऊपर नीचे कर सकते हो। ये इसकी लंबाई है, आप देख सकते हो इसको। अगर आप इसकी और लंबाई करना चाहते हो तो आपने सिर्फ ऐसे कर लेना है इसको। ये देखिए इसकी लंबाई ऐसे है। बहुत अच्छा ट्राइपॉड है। आप अपनी मोबाइल फिट करके, अपना फ़ोन फिट करके उसके साथ भी वीडियो है इसके साथ बना सकते हो। कैमरा भी यहाँ फिट कर सकते हो। बहुत अच्छा ट्राइपॉड है, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सिर्फ 899 रुपये का आप इसको मंगा सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहाँ से मंगवा सकते हो। ये भी बटन है, आप इसका भी ऊपर नीचे कर सकते हो, ऐसे इसको कस सकते हो। एक जगह ये खड़ा रहेगा, फिर ऐसे नहीं होगा। देखिए यहाँ से पूरा कस दे इसको, बहुत अच्छी लुक दे रहा है ये ट्राइपॉड, आप देख सकते हो। इस ट्राइपॉड को आप ले सकते हो, बहुत अच्छा ट्राइपॉड है ये। इस ट्राइपॉड को यूज़ करें आप। देखिए इस ट्राइपॉड की लंबाई और इस ट्राइपॉड का सब कुछ बहुत। तो देखा दोस्तों आपने, ये ट्राइपॉड बहुत अच्छा ट्राइपॉड है, आपके लिए बहुत अच्छा और बेस्ट रहेगा ये ट्राइपॉड। अगर आपको वीडियो बिल्कुल भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, और आप हमारे चैनल पे बिल्कुल नए हो ऐसी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर लें, और बेल आइकन आएगा उस पर क्लिक करना ना भूलें। और कमेंट में आप बताएं वीडियो कैसी लगी आपको। अगर आप इस ट्राइपॉड को मंगवाना चाहते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, लिंक पे क्लिक करके आप इसको बाय कर सकते हो। बहुत अच्छा ट्राइपॉड है दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।